दोस्तों, इस लड़के की एक गलती से मिक्सर मशीन में इसके हाथ का कचूमर बन गया। दरअसल बात ये है, ये लड़का अपनी बीवी के साथ एक प्रैंक करता है और ये प्रैंक इतना खतरनाक है जिसको देखकर आप लोगों के भी पसीने छूट जाएंगे। लेकिन दोस्तों, ये प्रैंक इसकी बीवी को बहुत भारी पड़ने वाला है। ऐसा भी इसकी बीवी के साथ क्या हुआ वह देखने से पहले माँ के लिए तो हर एक बंदा लाइक एंड फॉलो करता है। देखते हैं आज कौन कौन उस मेहनती बाप के लिए लाइक एंड फॉलो करता है। और हाँ, जो बंदा भी लाइक एंड फॉलो करके जाएगा वो कमेंट में आई लव यू पापा जरूर लिख देना। दोस्तों, लास्ट में तो इसकी बीवी बहुत ज्यादा डर जाती है और इसी डर से इसका हार्ट फेल होने से बच जाता है।